नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल आयुर्वेद एंड नुस्खे विथ रेनू में। आज हम इस वीडियो में जानेंगे खांसी सर्दी के घरेलू और आयुर्वेदिक नुस्खों के बारे में। दोस्तों, बदलते मौसम में खांसी और सर्दी होना बहुत आम बात है। धूल, ठंडी हवा, वायरस या शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होने पर ये समस्याएं जल्दी जकड़ लेती है, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमारे घर में और आयुर्वेद में इसके बहुत सरल उपाय बताए गए हैं, जिसे अपनाकर आप सभी खांसी और सर्दी से रोग मुक्त हो सकते हैं, अपने शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकते हैं। ये उपाय बिल्कुल प्राकृतिक और सुरक्षित है। आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं उपायों के बारे में। पहला उपाय, आप 1 चम्मच अदरक का रस लें, उसमें आधा चम्मच शहद मिलाएं और इस मिश्रण को सुबह शाम सेवन करें। ये गले की खरांश के लिए रामबाण औषधि है। दूसरा उपाय, तुलसी पत्ता, अदरक और काली मिर्च, इन तीनों मिश्रण को मिला करके 1 गिलास पानी में उबालें। आधा शेष रहने पर छानकर हल्का शहद मिलाकर हल्का गुनगुना पिएं। यह काढ़ा रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और खांसी को दूर करता है। तीसरा उपाय, भाप लेना। भाप लेने के लिए 1 गिलास पानी में 2 चम्मच अजवाइन को डाल करके उबालें। आधा शेष रहने पर छानकर उसमें चुटकी भर नमक मिलाएं और कंबल ओढ़कर भाप लें। इस प्रक्रिया को करने से नाक और गले की नमी बनी रहती है और जकड़न दूर हो जाता है। चौथा उपाय, नमक वाले पानी से गरारे करना। यदि खांसी बहुत परेशान कर रही हो तो गुनगुने पानी में 1 चुटकी नमक डालकर 2 बार गरारा करना चाहिए। यह गले की सूजन और बैक्टीरिया को खत्म कर देता है। आइए अब बात करते हैं कुछ आयुर्वेदिक औषधियों के बारे में। पीपली चूर्ण, इस औषधि को आयुर्वेद में खांसी के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। आधा चम्मच पीपली चूर्ण शहद मिला करके सुबह शाम लेने से बलगम निकलता है और खांसी ठीक हो जाती है। दूसरा आयुर्वेदिक औषधि है मुलहट्ठी। गले की खरांश और सूखी खांसी में मुलहट्ठी बहुत लाभकारी मानी जाती है। मुलहट्ठी का छोटा टुकड़ा मुंह में रखकर चूसने से गले को बहुत आराम मिलता है। तीसरा आयुर्वेदिक औषधि है च्यवनप्राश। इसे रोज सुबह खाली पेट 1 चम्मच लेने से शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और बार बार होने वाली सर्दी खांसी से बचाव होता है। मेरे बताए गए नुस्खों को अपनाकर आप सभी सर्दी खांसी से रोग मुक्त हो सकते हैं। यह सभी औषधि आयुर्वेदिक, प्राकृतिक और सुरक्षित है। इसे अपना कर देखिए, निश्चित लाभ होगा। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।